कफ, खांसी, थ्रोट इन्फेक्शन। इसके लिए आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी देने वाली हूँ जिसको आप लेते ही पहले वक्त से आराम मिलना शुरू हो जाएगा। तो स्वागत है नाजमा की रसोई में। हम देखते हैं जैसे ही मौसम बदलता है लोगों को कफ खांसी शुरू हो जाती है। यहाँ तक कि खांसते खांसते गला छिल जाता है जिससे हमारे फेफड़े भी सूज जाते हैं। हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें हैवी एंटीबायोटिक खिलाकर भी गला ठीक नहीं कर पाता है। तो चलिए चलते हैं नाजमा की रसोई में। इसको कैसे बनाना है। 5 से 6 हल्दी के टुकड़े लेकर ओखली में छोटे छोटे पीसीस बना लें। ध्यान रखना है हमें साबुत हल्दी ही यूज़ करनी है, बाजार की पिसी हल्दी नहीं लेनी है। फिर हमें एक बर्तन में 1 गिलास पानी लेना है और इसमें हल्दी डालकर 5 से 7 मिनट तक उबालना है जब तक पानी आधा ना रह जाए। फिर 1 कप में छलनी से छान लें। फिर इसमें 8 से 10 नींबू की बूंदें मिलानी है। तो लीजिए तैयार है आपकी होम रेमेडी और इसको आपको गर्मा गर्म सिप सिप करके पीना है।